टस्क्यू डीएक्स, टस्क्यू एलएस, क्या दोनों सेम कफ सिरप है? चलिए समझते हैं। टस्क्यू डीएक्स, इसमें डेक्स्ट्रोमेथार्फेन, क्लोरफेनामाइन और फेनिलफेरिन होता है। इसका यूज ड्राई कफ, सूखी खांसी और सर्दी जुकाम में यूज होता है। टस्क्यू एलएस, इसमें एम्ब्रोक्सोल, लियोसल्बुटामोल और ग्वाइफेंसिन होता है। इसका यूज वेट कफ, बलगम को पतला करके बाहर निकालने का काम करता है। दोनों का यूज और कंपोजिशन अलग है, इसलिए अपनी मर्जी से इंटरचेंज नहीं करना चाहिए। हमेशा वही वेरिएंट यूज करें जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है। ऐसी मेडिसिन फैक्ट के लिए फॉलो करें कुलदीप मेडिकोज को। शेयर करो वीडियो ताकि और लोग भी अवेयर हो सके।